Se బాగా విదాత 1947 ఆగస్టు 15 ఇది స్వాతంత్ర దినోత్సవం అని అందరికీ తెలుసు. అయితే ఆ రోజు తర్వాత చాలా మంది హిందువులు స్వాతంత్ర్యం కోల్పోయారన్న విషయం మీకు తెలుసా? భారత ఉపఖండం రెండుగా విడిపోయిన తర్వాత పాకిస్తాన్ లోని హిందువుల దీన కాదని మీరు ఎప్పుడైనా విన్నారా? మేరా నామ్ లక్ష్మణ్ హై, మజ్నూ కా టిల్లో కా పర్దాన్ హూ. 2014 మే పాకిస్తాన్ సే భారత్ మే ఆయే హై. బహుత్ పరేషానీ ఉదరే తభీ తో భాగ్ కే ఆయా హూ అప్నే దేశ్ కీ తరఫ్. మార్ జాతే హై, ఫిర్ హమార్ దాద్ నీ కర్తే, సర్కార్ కోయి నీ సున్తా హై, సమ్ఝే? భాగో అప్నే ముల్క్ బస్, యే బాత్ హై, భాగ్ కే ఆయే బాబా అప్నే దేశ్ మే ఆయే, కుచ్ మదద్ కరో బాబా. 1947లో భారత ఉపఖండ విభజన తర్వాత పాకిస్తాన్లో 16% పైగా ఉన్న హిందువుల జనాభా ప్రస్తుతం 2% పడిపోయింది. చదువుకోవడానికి స్కూల్కి వెళ్తే అక్కడ ఖురాన్ తప్పనిసరి. ఏదైనా కూలి పని చేసుకుని బతుకుదామంటే అక్కడి ముస్లిం మూకల బెదిరింపులు, దోపిడీలు, ఇక ఆడపిల్లలపై అఘాయిత్యాలకు అంతే లేదు. होते हैं इधर, रात को आता है लूटते हैं, मुसलमान लूट जा भाग जाते हैं, ऐसे में गोली मारते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं, ऐसे दिक्कत हो रही है. उधर 5 साल की कमाई एक दिन में छीन लेता है, को भीस ले लेता है, को ढाडी ले लेता है, बंदूक रात की गोली मार के ले जाता है, 10-10, 15-15 चोर आके. बेचारे ऐसी लड़कियां से उठा के ले गए, लड़के कुंवारी भी उठा के ले गए, शादी वाली भी, किसी से धोखा करके ले गए, तो किसी को आँख में देखे ले गए. अब मंदिर को देख के वहीं पे गाय का सिर काट के वहीं पे फेंक देते हैं मंदिर के अंदर. पाकिस्तान लो उंडालंटे मतम मारालसिंदेरनी हिंदूल्नी बहिरंगंगा हेच्चरिस्तुन्ना, వారిపై యథేచ్ఛగా దాడులు జరుగుతున్నా అక్కడి ప్రభుత్వం పట్టించుకోదు. భారత్ మీ హమ్ సబ్ కుచ్ మిలేగా హమ్ భయ్ హమారే బచ్చా హి పడతా హై, సారా పడతా హై, 5-6 హమారా బచ్చా హై, సబ్ కుచ్ మిలేగా, భగవాన్ కా దా నామ్ లేయోగే తో సారే మిలేగా. పాకిస్తాన్ ఛోడ్ కే ఆయా హూ భారత్ మీ, ఏసే భారత్ వారా భీ కుర్బాన్ హమారే కే పాస్ హై, రోజీ దియో, ఏసే భగవాన్ కా నామ్ లూంగా, తేసే సారే దేగా, హమ్ మర్ పాకిస్తానీ నహీ జాఊంగా, भारत हमारी है, पाकिस्तान छोड़ दिया. वहाँ हम इतने बड़े हो गए, हम पढ़े भी नहीं है, हमारे में फैमिली में कोई नहीं पढ़ा है. वहाँ पे पढ़ाते थे लेकिन मुसलमान बोलते हैं मुसलमान बन जाओ फिर आपको पढ़ाएंगे, इसीलिए हम वहाँ पे पढ़ते नहीं थे. कहीं बाहर चले जाते थे सामान वगैरह लेना, तो हम सबको डर रहता था कि हमको कोई ले ना जाए, कोई हमें उठा ना ले जाए, इस बात के डर हम कहीं नहीं जाते थे वहाँ से. जिसने ऊँची आवाज करी भाई हमारे पे जुल्म नहीं करना चाहिए, तो उसको जैसे कि जेलों में है, वो पूरा परिवार वहीं पे एक जेल में है, अभी तक नहीं वहाँ पे छूटा है. ప్రాణమైనా విడుస్తాం కానీ మతం మార్చుకోమని ప్రాణాలకు తెగించి అక్కడే జీవిస్తున్న వారు కొందరైతే హిందుస్థాన్ తమను అక్కున చేర్చుకుంటుంది అన్న ఆశతో వలస వస్తున్న హిందువులు మరికొందరు బతుకు భారమై పొట్ట చేత పట్టుకుని పాకిస్తాన్ నుంచి భారత్కు వలసొచ్చిన హిందూ శరణార్థులకు అండగా నిలబడింది ఒక సంస్థ, అదే నిమిత్తేకం. ఐఎమ్ రమ్యా సత్పురుష్ ఫ్రమ్ కోయంబటూర్ and I've been supporting Nimittekam for the past 2 years now. I really feel for the women and all the girls who are suffering, all the Hindu girls who are suffering in Pakistan. It's heartbreaking to see them being sexually abused, raped almost every day. So many girls, more than 3 girls, the statistics are more than 3-4 a day. So which is why I am, as a girl, I really, it's really heartbreaking to see this happen to the fellow Hindu girls in Pakistan, which is why I support Nimittekam. Namaste, my name is Rishikesh Anoy. I am from Kerala. I am an engineer by profession. I came to know about Nimittekam to social media, and when I inquired and I heard their story, it was really heartbreaking for me. So I was thinking what I could do for this thing. So being in Kerala and very far from their karma bhumi in Jaipur, so the only best way to do was to give them money for the supporting. So I have been doing this regularly since the past 2 years, and I am very happy to see the results that many of the Hindu people who have been coming here as refugees are getting citizenship and getting well established here, and they're getting settled very well,
And Nimittikam, as a part of this, is doing a fantabulous job. They are giving them education, they are giving them medical, they are giving them also, they are even training them for small jobs so that they can survive on their own hands. ఎక్కడ పుట్టినా ఏ ప్రాంతానికి చెందినవాడైనా హిందువులంతా తమ బంధువులేనని విశ్వసించి వారి కోసం పోరాటం చేస్తున్న నిమిత్తేకం ప్రతినిధులతో భారత్ టుడే ప్రత్యేక ఇంటర్వ్యూ. రైట్, ప్రస్తుతం పాకిస్తాన్ హిందూ శరణార్థుల కోసం పోరాడుతున్న నిమిత్తేకం కి సంబంధించిన ప్రతినిధులు మనతో ఉన్నారు. నిమిత్తేకం అధ్యక్షులు జై ఆహుజా గారు, అదేవిధంగా నిమిత్తేకం వ్యవస్థాపకులు ఓమేంద్ర సింగ్ గారు. నమస్తే ఓమిజీ అండ్ జైజీ. నమస్కార్. నమస్కార్ జైజీ. ఆప్ ఏ పాకిస్తాన్ హిందూ శరణార్థి కే బారే మే కబ్ సునాయా థా అండ్ క్యూ ఉస్కే ఉస్కే లియే లడ్ రహే? दरअसल ये विषय मेरे जीवन में आया इंटरनेट के कारण. इंटरनेट पे मेरी एक ब्लॉगर हैं राकेश लखानी, उनसे दोस्ती हुई फेसबुक पे. वो ब्लॉग लिखा करते थे, वो रहने वाले तो कच्छ के हैं, गुजरात के, वहां पे नौकरी करते थे. तो वो ब्लॉग लिखा करते थे पाकिस्तानी हिंदुओं के ऊपर जो अत्याचार पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं और कैसे वहां का मीडिया में पूरा ब्लैकआउट है, उनके बारे में कोई खबर नहीं छपती, कैसे सरेआम गन पॉइंट पे बच्चियों को उठा लिया जाता है और टीनेजर बच्चियों को 15 साल 14 साल 13 साल 12 साल 9 साल तक की बच्चियों को किडनैप करके फोर्सफुली कन्वर्ट कर दिया जाता है और जो दलित और ट्राइबल हिंदू हैं वहां का, उनकी बच्चियों को कैसे सेक्स स्लेव बना के रखा जाता है. तो ये सब मैं पढ़ के मेरे मन में बड़ी इस बात को लेके चिंता और दुख परेशानी होती थी एंड आई एंटर्ड, मैं इसमें घुस गया. और कितने साल हो गए, 2010 से 2017 ये लगातार जारी है. मम्मी जी, ये मूवमेंट में आप कब शामिल हुए थे, क्यों? पेशे से मैं एक चिकित्सक हूँ, अपनी जीविका में सर्जरी करके कमाता हूँ, लेकिन मैं इतिहास का भी एक छात्र रहा हूँ और इतिहास के प्रति मेरी रुचि रही है. खास तौर से भारत की स्वतंत्रता संग्राम के आसपास जो इतिहास है उसमें मेरी काफ़ी रुचि रही है. 1900 के बाद में जो हमने भारत की जो दिशा रही है एक राष्ट्र के नाते, कि यहाँ पर 21वीं शताब्दी के अंदर इस तरह से बच्चियों का अपहरण होकर के पूरा पूरा गाँव उनकी इज्जत लूटता है, फिर उन्हें भोगदासी बना करके मध्य पूर्व में या पाकिस्तान के अंदर जो बड़े वडेरे हैं उनके पास में उनकी पूरी जीवन नष्ट किया जा रहा है, और एक दो का नहीं हजारों बच्चियों का इस तरह से किया जा रहा है, आज किया जा रहा है. तो हम उसके प्रति असंवेदनशील और उसके प्रति आंख कैसे मोड़ सकते हैं? उस घटना ने मेरे चित्त को आंदोलित किया और मुझे भयंकर पीड़ा उठी. और फिर मैं जय के संपर्क में आया. जय ऑलरेडी इसमें काम कर रहे थे, तो हम फिर एक से एक कड़ी जुड़ती गई और फिर हमने अपनी संस्था निमित्तेकम को स्टार्ट किया, जहाँ से कि हम पाकिस्तान से निकलने वाले हिंदुओं को हम जो भी यथासंभव हमारी सहायता होती है हम करने की चेष्टा करते हैं. पार्टीशन के समय पे पाकिस्तान में कितने लोग थे हिंदू और अब कितने लोग हैं? पश्चिमी पाकिस्तान, जो अभी वर्तमान पाकिस्तान है, उसकी अगर हम बात करें तो 16.7% हिंदू आबादी वहां पे रह रही थी. okay. और हिंदू और सिख दोनों की मिलीजुली आबादी की हम बात कर रहे हैं. अभी एक आकलन के अनुसार, क्योंकि वो लोग अब बहुत ही इसको ट्विस्ट करते हैं अपने काम को, अभी जो उनका जनगणना हुआ है उसमें उन्होंने क्या किया है कि हिंदू आबादी में सिर्फ बनिया, ब्राह्मण और राजपूत, तीन क्षत्रिय, तीन जातियों को शामिल किया है. बाकी उन्होंने निचली जितनी हमारी समाज की और अन्य जातियां होती हैं, दलित हैं, भी आदिवासी जो होते हैं या अन्य जो ओबीसी की जातियां हैं, पिछड़े वर्ग की, उन सबको अलग अलग काउंट किया है. फिर भी हम लोगों ने काफी सोर्सेस से मालूम करके जुटाया तो अभी लगभग 1.5 से 2% के बीच में वहाँ हिंदू आबादी है. बाकी तो लगभग 90% से 2%. हाँ, 90% जो है, 90% अनुपातिक प्रोपोर्शनेट जो है डिक्रीज, हम लोग कम हो गए हैं वहां पे पाकिस्तान में, पाकिस्तान बनने के बाद में इन पिछले 70 वर्षों में. या तो मार दिए गए, कुछ लोग बड़ी मुश्किल से देश से बाहर सेटल हो गए, पाकिस्तान से निकल गए, और बड़ी संख्या में लोग कन्वर्ट हो गए. उधर कुछ राइट्स है हिंदुओं के, माइनॉरिटी राइट्स रहता ना इधर भी? नहीं, पाकिस्तान में कोई माइनॉरिटी कमीशन नहीं है. जैसे हमारे यहाँ कई प्रकार की संस्थाएं हैं, वक्फ बोर्ड है, माइनॉरिटी कमीशन है, हज कमेटियां होती हैं इनकी धार्मिक यात्राओं के लिए माइनॉरिटीज की, या मदरसा बोर्ड्स होते हैं. इस प्रकार की कोई भी संस्था
वहाँ माइनॉरिटीज के लिए ना तो बनाई गई है ना काम करती है। ये रिपोर्ट को लेकर के जब हमने इसको बहुत तेजी से स्प्रेड करना चालू किया सोशल मीडिया पे, इंटरनेट पे, बाकी माध्यमों पे, तो इन्होंने उस पे हल्ला मचा, उस पे मीडिया रिपोर्ट्स हुई, बीबीसी ने उस पे रिपोर्ट करी, तो इन्होंने उसको अपनी वेबसाइट से ही हटा दिया रिपोर्ट को, और ये कह दिया ये कोई ऑथेंटिक रिपोर्ट नहीं थी और ये गलती से पब्लिश हो गई। और ओमी जी, एक गांव से दूसरे गांव को माइग्रेट होना उतना आसान एक मामला नहीं है, लेकिन एक देश से और एक देश को आने के लिए और पाकिस्तान से हिंदुस्तान आने के लिए इतना फोर्स क्या है उधर? मीन क्या हुआ, क्या चल रहा है उधर? उधर ये चल रहा है साईं कि आप वहां पर हिंदू बन के अपना जीवन यापन नहीं कर सकते। जितने भी हिंदू वहां से आते हैं वो हमें बताते हैं कि वहां उन्हें एक छद्म नाम रखना पड़ता है। जैसे नाम बंदे का अशोक है तो वो यूसुफ के नाम से रहेगा, उस नाम से वो सुरक्षित है, कोई उस पर उंगली नहीं उठाएगा, कोई उसको तंग नहीं करेगा। यदि वहाँ किसी को सार्वजनिक किसी बस में ट्रैवल करते हुए या किसी सार्वजनिक स्थान पर ये पता लग जाए कि ये हिंदू है तो 200-500 लोग देखने आते हैं उसे कि ये हिंदू ऐसे होते हैं जैसे कि कोई चिड़ियाघर का जानवर हो। और ये एक नहीं, कम से कम दर्जनों हिंदुओं ने मुझे अपनी कहानी बताई है कि किस तरह से उनका वहाँ पर अपमान और किस तरह उनका वहाँ पर उपहास उड़ाया जाता है। जो हिंदू बच्चे वहाँ पढ़ने जाते हैं स्कूल के अंदर, उनके पानी की व्यवस्था अलग होती है और बच्चों को वहाँ पर एजुकेशन के अंदर क्लियर कट डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। और टीनेज बच्चियों को, जो बच्चियाँ हैं जो 18 साल से नीचे, वो खास तौर से इनका शिकार होती हैं। वो उनको अपने घरों से, स्कूल से, टीचरों से, कहीं ट्यूशन पे कोई बच्चा जा रहा है उसको वहाँ से उठा लेंगे, फिर वो उसको ला करके प्रकट करेंगे कि जी ये तो इसने तो इस्लाम कबूल कर लिया है। और ये एक इंडस्ट्रियल स्केल पे काम हो रहा है। 1947 से लेकर 2017 तक 1 करोड़ हिंदू इस विश्व के पटल से गायब कर दिए गए हैं। उधर गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं होता है क्या? एक 16.5 साल की बच्ची सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस मुख्तार चौधरी, जिन्होंने मुशर्रफ के खिलाफ आंदोलन चलाया, उसके सामने इफ्तिखार चौधरी, उसके सामने खड़ी होकर के 16.5 साल की बच्ची कहती है रिंकल कुमारी कि मुझे जज साहब इन्होंने जबरदस्ती मेरे घर से उठाया है, जबरदस्ती मुझे कन्वर्ट किया है, और आप या तो मुझे यहीं काट दीजिए, दफना दीजिए, या मेरे माता पिता के साथ भेज दीजिए। उसके माता पिता और उसके मामा केस लड़ते लड़ते सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए। और उसमें जज साहब ये कहते हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान के, कि हम लंच के बाद फैसला सुनाएंगे। और लंच के बाद वो कहते हैं कि चूंकि लड़की ने 100 रुपए के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पे लिख के दिया है कि इसने इस्लाम खुद कबूल किया है और इसने नावेद नाम के आदमी से खुद शादी करी है, क्योंकि लड़की उनके कंट्रोल में थी तो डॉक्यूमेंट तो उन्होंने कुछ भी साइन कराना ही था, और इसलिए इस लड़की को इसके पति के साथ भेज दिया जाए, और इस्लाम में जाने के बाद इस्लाम से वापसी, इस्लामिक रूल ऑफ पाकिस्तान में किसी को भी नहीं है, इसलिए इसको मुस्लिम बनकर के रहना पड़ेगा अपने पति के साथ। ये वहां का सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश का फैसला आपको मैं बता रहा हूं। बच्ची के किडनैप होने के 3 महीने बाद ये स्टेज आती है। इस दौरान वो सारे कोर्टों में केस लड़ चुके होते हैं, नीचे हार चुके होते हैं उस बच्ची के माता पिता और परिवार, और पुलिस का उनको कोई सपोर्ट नहीं होता। या ओमी जी, हिंदुस्तान के बारे में, हिंदुस्तान को और पाकिस्तान हिंदू लोग कैसे देख रहे हैं? वहां के जो हिंदू हैं, जो 47 के अंदर बिना उनकी आज्ञा, बिना उनका परामर्श लिए बगैर उन्हें भारत की नागरिकता उनकी समाप्त हो गई, वो पाकिस्तान के नागरिक बन गए, किसी ने उनसे पूछकर तो कुछ किया नहीं, लेकिन अपने हृदय में वो अभी भी सनातनी हैं और सनातन धर्म को ही अपनी वक्ष पर ढोते हैं। और उनके हृदय में यही एक आशा का दीप जल रहा है कि किसी दिन हम भारत चले जाएंगे और हमारा धर्म सुरक्षित रह जाएगा। मेरा वैदिक संस्कृति, जो भारत भूमि जो है, वहां से मुझे शरण मिलेगी, और 100-200-500 कोई रिलीजियस वीजा लेकर, कोई यहाँ से स्पॉन्सर होकर के, जैसे भी एक एक दो दो अपना सर्वस्व लुटाकर, अपने गहने, अपने मकान, अपनी गाड़ी, अपना प्रॉपर्टी, अपने रिश्तेदार सबको भुलाकर हजार हजार किलोमीटर की यात्रा करके एक नई अनजान जगह पर जाना, भाषा को उन्हें पता, ना खान पीन अलग उनका, जब उनका रहन सहन अलग, एक नई जगह पर वो आते हैं, केवल और केवल सनातन धर्म के आश्रय आते हैं, इस तरह से वो हिंदुस्तान को देखते हैं। राइट, पाकिस्तान हिंदू शरणार्थी, कितने लोग हिंदुस्तान को आए थे, कितने लोगों को सिटीजनशिप मिला हुआ है अभी तक?
देखिए 1971 से पहले का बॉर्डर ओपन होने के कारण, बॉर्डर पूरा खुला होने के कारण उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तब तो लोग ऊंटों पे भी आ जाया करते थे, वैसे भी आ जाया करते थे। 1971 की लड़ाई के बाद में बॉर्डर पाकिस्तान के साथ जो हमारा है उस पे पूरे पे तार बंदी हो गया है, फेंसिंग हो गया है। 1971 की लड़ाई में 93,000 लोग तो सिर्फ सिंध से राजस्थान में आए थे। भारतीय सेना 55 किलोमीटर अंदर चली गई थी और भारतीय सेना के शरणागत बन के 93,000 लोग पैदल आ गए थे हिंदू। ये सबसे बड़ा पलायन है भारत के विभाजन के बाद का हिंदुओं का। इसी प्रकार से जम्मू के क्षेत्र में भी आए थे, इसी प्रकार से कई सिख परिवार पंजाब के क्षेत्र में भी आए थे, कुछ लोग गुजरात भी इसमें से जाना गए हैं। तो लगभग 1,00,000 से अधिक लोग उस समय पे आए हैं। उसमें से जम्मू कश्मीर के जो हिंदू विस्थापित है उनको छोड़ के बाकी सभी को भारतीय नागरिकता मिल गई है। अब सिटीजनशिप के लिए कितने लोग वेट कर रहे हैं? देखिए राजस्थान की मैं आपको बात बता सकता हूँ, क्योंकि राजस्थान में ही सबसे ज्यादा पाकिस्तानी हिंदू और सिख शरणार्थी हैं। बॉर्डर स्टेट होने के कारण, हर सप्ताह ट्रेन आने के कारण, अकेले राजस्थान में लगभग 25,000 लोगों को नागरिकता इस नोटिफिकेशन से, जो पिछले साल 23 दिसंबर 2016 को भारत सरकार ने राज्य सरकारों को और कुछ चुनिंदा कलेक्टर्स को सीधे पावर दे दिए नागरिकता देने के। ये पावर्स पहले भारत सरकार के गृह सचिव के पास होते थे। तो ये जो पावर है इसका सदुपयोग करके राजस्थान में तेजी से नागरिकता का काम चल रहा है। जो पात्र लोग हैं जिनको 7 वर्ष से अधिक हो गए, कुछ केसेस में 12 वर्ष से अधिक हो गए, वो लोग अपनी फाइल लगा के अपने वैध दस्तावेजों के आधार पर नागरिकता ले सकते हैं। तो कुछ 25,000 लोग मुझे लगता है कि अगले एक साल सवा साल के अंदर भारत की नागरिकता ले लेंगे इस पर्टिकुलर रिलीफ के कारण, इस रियायत के कारण। ओके, कि भारत सरकार के सचिव, गृह सचिव का अधिकार अभी जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर जिला कलेक्टर को और बकाया जिलों के लिए राजस्थान सरकार को है। ओके, ओमी जी, पाकिस्तान के हिंदू शरणार्थी के लिए आप लड़ रहे हैं, लेकिन हिंदू समाज में और हिंदुस्तान से कैसे सपोर्ट मिल रहा है, मिल रहे कि नहीं? हाँ, हिंदू समाज से बहुत सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि अन्यथा हमारे बस की नहीं थी कि हम इस तरह से इस पूरे मूवमेंट को आगे ले पाते। धन भी दे रहे हैं लोग, प्रश्रय भी दे रहे हैं, आशीर्वाद भी दे रहे हैं। मेरी जो शिकायत, हम लोगों की शिकायत अगर कुछ हो सकती है तो वो हिंदू लीडरशिप से है। हिंदू नेतृत्व के नाम पर हमें कोई सहारा नहीं मिल रहा है, क्योंकि सिवाय नरेंद्र मोदी सरकार ने जो किया है वो, उसमें लिए तो हम उनके इतने आभारी हैं कि, और इतने हजारों लाखों लोग उनको आशीर्वाद दे रहे हैं कि इन गरीब, इन दुखी प्रताड़ित लोगों को सहारा मिला। और कुछ नहीं सिवाय इसके कि उनको नागरिकता के लिए जो एलिजिबल क्राइटेरियन है, जो भी उसके पैमाने हैं कि नागरिकता किस व्यक्ति को दी जानी, उसी के मापदंड पर नागरिकता प्रदान की जाए, केवल इतना मांग रहे थे लोग। तो श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए और सरकार के लिए तो आशीर्वाद है, लेकिन वैयक्तिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर लीडरशिप के नाम पर कोई हमें सहायता नहीं मिल रही है। म्यांमार के रोहिंग्या को पाकिस्तान हिंदू शरणार्थी को मिलके इंटरलिंक कर सकते क्या, कंपेयर कर सकते क्या? बिल्कुल नहीं। कैसे? भारत के विभाजन के समय पाकिस्तान में जो हिंदू थे उनके लिए भारत सरकार ने भारत का सिटीजनशिप एक्ट और वीजा एक्ट के अंदर कुछ प्रावधान किए थे। जैसे, और आप, क्या आपको लगता है कि भारत के संविधान में रोहिंग्याओं के लिए कोई प्रावधान है? हम उसी सूडो सेकुलर लिबरल की भाषा में बात कर लेते हैं, तो हमारे इन लोगों के लिए ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं कि पाकिस्तान में अविभाजित भारत के समय पे जो भी नागरिक था अविभाजित भारत का, उसको और उसके बच्चों को 7 वर्ष बाद भारत की नागरिकता, 7 वर्ष भारत में पीसफुली रह के, शांतिप्रिय तरीके से रह के, सारी पुलिस क्लियरेंसेस लेकर, सीआईडी का क्लियरेंस लेके भारत की नागरिकता लेने का अधिकार है। ऐसा प्रोविजन है। एक भी व्यक्ति पाकिस्तान से विस्थापित हिंदू भारत के लिए थ्रेट नहीं है, ऐसा रिकॉर्ड है पूरा 1971 से लेके अभी तक। एक भी शरणार्थी के लिए एप्लीकेशन लगाया हुआ व्यक्ति जिसने भारत में आके ये कहा कि मेरा विजिट वीजा को आप स्थायी वास वीजा में बदल दीजिए और मैं भारत में शरण लेना चाहता हूं क्योंकि मैं पाकिस्तान का अल्पसंख्यक हूं और मेरे साथ वहां पे धार्मिक, सामाजिक, मानसिक उत्पीड़न हुआ है, और उसने शरण ली। एक भी शरण प्राप्त व्यक्ति ने भारत के विरोध में एक भी काम नहीं किया। इसका पूरा भारत सरकार और सारे पुलिस अथॉरिटीज के पास में रिकॉर्ड मौजूद है। तो भारत के लिए लोग थ्रेट नहीं है,
जिसको जो भी लोग ये कहें कि भारत की आंतरिक सुरक्षा का विषय या बाह्य सुरक्षा का विषय, ऐसा कोई विषय इनके साथ नहीं है। एक भी हिंदू गायब, मफरूर या भगोड़ा नहीं है कि जयपुर का वीजा लिया या आपके, एक भी, हाँ, एक भी हाँ, आपके हैदराबाद का वीजा लिया, 15 दिन हैदराबाद में रुका, फिर यहां से गायब हो गया। एक भी हिंदू गायब नहीं है 1971 से लेकर 2017 तक। किसी की मृत्यु हुई वो भी ऑन रिकॉर्ड है, कोई नया रिफ्यूजी परिवार में, विस्थापित परिवार में कोई नया बच्चा पैदा हुआ वो भी ऑन रिकॉर्ड है। आधार कार्ड भी बेचारों ने अब बनवाया, जब भारत सरकार ने पिछले साल अगस्त में अलाउ कर दिया कि आप अपने आधार कार्ड के फॉर्म में भरेंगे अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट नंबर, अपना स्थायीवास वीजा नंबर, और उसमें लिखेंगे और उसमें साफ लिखा जाएगा पाक नेशन ऑन LTV। तो उनका आधार कार्ड नंबर डालते ही जैसे ही आप कंप्यूटर पे सिस्टम पे ऑन करेंगे उनका पूरा पाकिस्तान होने का डिटेल आ जाता है। तो कुछ भी हाइडेड नहीं है, कुछ भी छुपाया हुआ नहीं है। जो व्यक्ति कानून की पालना करता है हमारी व्यवस्था में या हमारी ब्यूरोक्रेसी में या हमारे सिस्टम में, उसी की कानून प्रताड़ना भी अधिक करता है। जो इलीगली फैंस क्रॉस करके आते हैं उनका, उनकी कम्युनिटी के लोग बांग्लादेशियों का दूसरे दिन आधार कार्ड अपने आप ही बनवा देते हैं भारतीय बता के, ये फर्क है। तो आप उन दोनों को बिल्कुल नहीं मिला सकते। निमित्त एकम क्या डिमांड करता है भारत सरकार को, क्या डिमांड करते हैं हिंदुओं को, क्या बताते हैं? अगर केवल पाकिस्तानी हिंदुओं के परिप्रेक्ष्य से बात की जाए तो हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारा बस चले तो बॉर्डर्स खोल दो। जितने भी पाकिस्तान में हिंदू बसते हैं 50 लाख में से एक भी हिंदू वहां नहीं रुकेगा, पर बॉर्डर खोलेंगे नहीं। तो ये तो बहुत अधिक थोड़ी डिमांड हो जाएगी। हम इतना ही करबद्ध प्रार्थना कर सकते हैं भारत सरकार से कि कुछ वीजा में छूट दी जाए। जो भी उनको पहले छटनी करने के उनके तरीके निकालने हैं कि वेदर वो बंदा जेन्युइन है या नहीं है, वो वाकई पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी बनने की पात्रता रखता है या नहीं रखता है, वो सरकार अपनी तरफ से पूरे प्रिकॉशंस ले, लेकिन कम से कम 1,000-2,000 लोगों को प्रतिमाह आने के लिए वहां से छूट दी जाए। आज की तारीख में 100-150 लोग वहां से प्रतिमाह बड़ी मुश्किल निकल पाते हैं। मुझे नहीं पता 50 लाख लोग कब वहां से निकलेंगे, निकलेंगे भी या नहीं निकलेंगे। पिछले 15 दिन पहले सिंध में एक गांव में 250 हिंदुओं ने इस्लाम कबूल कर लिया, क्योंकि वो निराश हैं, उनको कोई ना तो इकोनॉमिक एक्टिविटी करने दी जाती है ना उन्हें चैन से जीने दिया जाता है, और सतत उन्हें कहा जाता है कि भैया इस्लाम कबूल कर लो तो तुम हम में से एक हो जाओ, तो फिर बल्ले बल्ले है। तो आखिर कब तक वो उसको बेचारे संघर्ष करेंगे? तो ये 50 लाख लोग हैं, ये इनके लिए चारे के जैसे हैं। अगर भारत सरकार बॉर्डर्स नहीं खोलती है, इनको भारत में नहीं बुलाती है, तो ये भी हमारे हाथ से निकल जाएंगे। ये निमित्त एकम की मांग है। हिंदुओं को क्या बताना चाहते हैं, हिंदुओं को क्या संदेश देते हैं आप? मेरा तो हाथ जोड़ के सभी हिंदू सर्व हिंदू समाज से ये निवेदन है कि आंख खोल के इस बात को देखें, कान खोल के इस बात को सुने, और अपने पूरी चेतना को जागृत करके इस बात को समझें कि ये पूरी व्यवस्था कैसे काम करती है, कैसे नरसंहार 9-10 करोड़ हिंदुओं के पिछले 1400 वर्ष में हुए हैं, क्यों हुए हैं, उस चेतना को जागृत करें। सत्य यही है कि हम सभ्यताओं की लड़ाई में फंस चुके हैं, ये वॉर या ये लड़ाई हम पे जबरदस्ती थोपी जा रही है, हम इसके लिए कभी भी पहले भी इच्छुक नहीं थे, लेकिन यदि बात हमारे बच्चों की, हमारे समाज की, हमारे परिवार की, हमारी आस्थाओं की और हमारे देश की है, तो हमें साथ भी आना पड़ेगा, खड़े भी होना पड़ेगा, और पूरी जागृत चेतना के साथ में इस काम को आगे भी बढ़ाना पड़ेगा। ओके, आपके साथ आना पड़े तो कैसे आपको अप्रोच करना है, इस मूवमेंट में कैसे शामिल होना है? बहुत सरल है साईं, इट्स द वर्ल्ड कनेक्टेड बाय द इंटरनेट। तो हमारी वेबसाइट है, उस पर जाएं, और जो लोग जयपुर आकर के हमारे ऑफिस में इन पाकिस्तानी विस्थापितों से मिलना चाहें तो हम उनकी मीटिंग अरेंज कर सकते हैं। पूरी की पूरी कॉलोनी जयपुर में बसी हुई है, जहां लगभग 8,000 मेघवाल कम्युनिटी के लोग जो पाकिस्तान से आए हैं वो रहते हैं। और भी कम्युनिटीज़ हैं, ओड राजपूत हैं, पुष्करणा ब्राह्मण हैं, महेश्वरी हैं, सबसे मिलें, उनसे बात करें, उनकी पीड़ा उनके मुँह से सुने और वो वहाँ के किन हालातों को फेस करके आते हैं। तो ऑफिस हमारा जयपुर के अंदर है, और जो शरीर से सेवा नहीं कर सकते वो धन से सहायता करें, क्योंकि बहुत मेहमत प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। तो मैं तो कहता हूँ कि अपनी आजीविका का 1% सनातन धर्म की सेवा के लिए दें, और उसमें निमित्त एकम को 100 रुपये प्रतिमाह प्रति हिंदू दे, तो ये थ्रेट तो हम 5 साल में समाप्त कर देंगे। उसको
धन बल से अपनी सहायता वो हमें कर सकते हैं। 100 रुपए प्रति माह दें, मेरी तो एक ही करबद्ध प्रार्थना अपने हिंदू भाइयों से है कि 100 रुपए प्रति माह वेबसाइट पर जाकर डोनेट कर दें, बाकी काम निमित्त एकम स्वयं कर लेगा। ओके, निमित्त एकम का अगला कदम क्या है? मीन प्लान ऑफ एक्शन है, कुछ लक्ष्य क्या है? मैं आपको बताता हूँ, इसके लिए हमारी कई लोगों से बात चल रही है। हमारा ये है कि इन लोगों के लिए सबसे बड़ा जो पहला दिन है वो घर छत का इशू रहता है। आ गए, मान लीजिए राजस्थान में आ गए, मध्य प्रदेश में आ गए, आप समझिए हैदराबाद में कोई आदमी पाकिस्तानी पासपोर्ट लेके और भारत का वीजा लेकर के आ गया, आप उसको घर मिलना आसान है क्या? नहीं है। तो हम एक हर बड़े शहर में, जोधपुर बहुत बड़ी संख्या, जयपुर बड़ी संख्या, इन सभी शहरों में एक एक शरण स्थली जहां पर एक बेडरूम का छोटा अपार्टमेंट हो और एक ऐसा बिल्डिंग हो 1000-2000 स्क्वायर यार्ड में और उसमें 20-25-30 घर हो, सबको 2 महीना के लिए आते ही पूरी तरह से मुफ्त में, फ्री में हम अकोमोडेशन दे रहे हैं और उनको कहें अब आप अपना आगे के सेटलमेंट के लिए शहर में घूमिए, हमारी मदद लीजिए, अपना रोजगार देखिए, बच्चों का एडमिशन कराइए, अपने लिए घर देखिए। तो पहले दिन एक सांस लेने के लिए जगह चाहिए होता है, करेक्ट, वो हम लोग जितना जल्दी हो सके बनाना चाहते हैं और पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे ये हम अपनी जगह जयपुर में ही करेंगे सबसे पहले। थैंक यू वेरी मच ओमी जी एंड जय जी, धन्यवाद धन्यवाद। इदी निमित्त एकम की संबंधित प्रतिनिधुलु चेप्तुन्न माट, ओक ऊरु नुंचि इंको ऊरुकु वेळ्ळालंटेने అక్కడ ఏదో పని కోసం వెళ్ళాలంటేనే చాలా ఇబ్బంది పడుతుంటాం మనం. అటువంటిది ఒక దేశం నుంచి ఇంకో దేశానికి కేవలం మతం మారడం ఇష్టం లేక తనకు సంబంధించిన తన ఐడెంటిటీని కోల్పోతామన్న భయంతో భారతదేశానికి శరణార్థులుగా పాకిస్తాన్ నుంచి హిందువులు చాలామంది ఇక్కడికి వస్తున్నారు. వారిని అక్కున చేర్చుకోవాల్సిన అవసరం, వారిని మనవాళ్లుగా ట్రీట్ చేయాల్సిన బాధ్యత ప్రతి ఒక్కరిపైన ఉంది. చూస్తూనే ఉండండి భారత్ టుడే, దేశం కోసం ధర్మం కోసం.